केउझर गोनासिका महोत्सव 2025 धूमधाम सह आगे चली। आज महोत्सवर पंचम संध्यारे स्थानीय केउझर स्टाडियम ठारे कला संस्कृति एवं आधुनिक संगीतर एक अपूर्व संगम देखा मिलता। महोत्सवर चतुर्थ संध्यारे स्थानीय केउझर स्टाडियम ठारे कला संस्कृति एवं आधुनिक संगीतर एक अपूर्व संगम देखा मिलता। लोककला ठारू आरंभ करी शास्त्रीय नृत्य एवं बॉलीवुड धमाका पर्यंत सबुकिछि दर्शकों को विमोहित करथिला। आज कार्यक्रम सबुठारु बड़ आकर्षण थिला बॉलीवुड नाइट। प्रसिद्ध हिंदी कंठशिल्पी तथा इंडियन आइडल फेम सलमान अली एवं लोकप्रिय गायिका श्रेयांसी मंच को आसिबा मात्रे समग्र पड़िया दर्शकों हो हल्ला प्रकंपित होइथिला। सेमानंको गोटिए पर गोटिए सुपरहिट गीतरे युवपीढ़ी नाचिबा सह संगीतर भरपूर मजा नैथिले। जिल्लार उन्नति और विकास प्रमुख भूमिका ग्रहण करुथिबा जिला परिषद सभ्य और सभ्या मानंको अतिरिक्त जिलापाल श्री मंदरधर महालिक महोत्सव मंचरे संबर्धित करथिले। उत्सव प्रबल जनसमागम को दृष्टि रखी जिला प्रशासन और पुलिस पक्षरु कड़ाकड़ी सुरक्षा व्यवस्था ग्रहण करा जायतिला। केउझरु तन्मय पालको रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।